नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर रामकेश गुर्जर स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल बायोलॉजी गैलेक्सी पर। तो आज पढ़ेंगे अपन हर्ट साउंड। आज का जो अपना टॉपिक है वो है हर्ट साउंड्स। आज पढ़ेंगे अपन, ठीक है। तो चलो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले अपन देखेंगे कि हर्ट साउंड होती क्या है। तो हर्ट साउंड लिसनिंग टू साउंड्स विद इन द बॉडी इज कॉल्ड ऑस्कल्टेशन, यानी अपनी बॉडी के अंदर साउंड्स को सुनना। अपनी बॉडी के अंदर कई टाइप की साउंड्स प्रोड्यूस होती हैं, ठीक है। उन साउंड्स को सुनने की प्रोसेस को अपन क्या कहते हैं? ऑस्कल्टेशन। कई बार तो यही पूछ लिया जाता है, ठीक है। और ये जो ऑस्कल्टेशन है हर्ट साउंड का, यानी हर्ट साउंड को जो सुनना है उसको अपन किसकी हेल्प से सुनते हैं? स्टेथोस्कोप की हेल्प से सुनते हैं। आपने देखा होगा डॉक्टर के पास ये इंस्ट्रूमेंट या यंत्र अपन बोल सकते हैं, जो क्या करता है, इसकी हेल्प से डॉक्टर इनको तो लगाता है अपने ईयर्स के अंदर या कानों के अंदर। ये होता है इसका चेस्ट पीस, यानी इसको आपकी चेस्ट के ऊपर लगाएगा और आपकी चेस्ट के ऊपर इसको कहां कहां वो पुट करेगा और कब कौन कौन सी साउंड आएंगी उसको मैं आपको डायग्राम के थ्रू समझाऊंगा। इसका मतलब हर्ट साउंड को किसके थ्रू सुना जाता है? स्टेथोस्कोप के थ्रू, ठीक है। और ये स्टेथोस्कोप जो इन्वेंटेड किया था वो किसने किया था? एक साइंटिस्ट था जिसका नाम था लेनिक। इसने स्टेथोस्कोप को इन्वेंटेड किया था। तो ये साइंटिस्ट भी आपको याद रखना है कि ये साइंटिस्ट जो है इन्होंने स्टेथोस्कोप को इन्वेंट किया है, ठीक है। अब देखो हर्ट साउंड जो है ये प्रोड्यूस कब होती है? ड्यूरिंग कार्डियक साइकिल, यानी कार्डियक साइकिल जब चलता है तब ये हर्ट साउंड आती है। और कार्डियक साइकिल के किस फेज में या कब ये हर्ट साउंड जो है प्रोड्यूस होंगी वो अपन देखेंगे। आपको लिखा गया है कि ड्यूरिंग ईच कार्डियक साइकिल, यानी अपनी एक कार्डियक साइकिल के अंदर अपन देखें तो 4 साउंड प्रोड्यूस होती हैं या 4 साउंड आर प्रोड्यूस्ड, ठीक है। लेकिन इन 4 साउंड में से जो प्रोमिनेंट साउंड है जिनको अपन इस स्टेथोस्कोप की हेल्प से सुन सकते हैं वो कितनी होती हैं? 2 ही होती हैं। यानी 2 ये साउंड जो है, 4 में से 2 साउंड ऐसी हैं जिनको अपन स्टेथोस्कोप की हेल्प से सुन सकते हैं। बाकी 2 साउंड्स को अपन स्टेथोस्कोप की हेल्प से इजीली नहीं सुन सकते, ठीक है। उन हर्ट साउंड का नाम रख दिया। जैसे पहली का रख दिया अपने S1, दूसरे का रख दिया S2, ये नाम रख दिया, ठीक है। आगे देखते हैं। आगे अपन देखते हैं फर्स्ट हर्ट साउंड और सेकंड हर्ट साउंड को कि इनमें क्या डिफरेंस है, कब कब ये आती हैं। तो अगर अपन फर्स्ट हर्ट साउंड की बात करें तो फर्स्ट हर्ट साउंड जो है इसको नाम दिया गया है लब। यानी आपको जब पहली हर्ट साउंड आएगी तो आपको एक साउंड कैसी सुनाई देगी? जैसे लब लिखा हुआ है, यानी पहली हर्ट साउंड है लब। और दूसरी हर्ट साउंड या सेकंड हर्ट साउंड जिसको कहते हैं वो साउंड आती है जैसे डब। यानी आपको जब आप स्टेथोस्कोप से सुनेंगे तो आपको फर्स्ट की साउंड तो लब जैसी आएगी और सेकंड की आएगी डब जैसी। बट इन दोनों की इंटेंसिटी, दोनों का टाइम, दोनों की ड्यूरेशन, कौन कितनी लाउड सुनाई देगी, कौन थोड़ी उससे कम लाउड सुनाई देगी, ये अलग अलग होती है, ठीक है। तो सबसे पहले मैं आपको बताऊं जो फर्स्ट हर्ट साउंड होती है वो थोड़ी सी लाउडर होती है। किसके कंपैरिजन में? सेकंड के कंपैरिजन में। यानी फर्स्ट हर्ट साउंड जो है वो लाउडर है, सेकंड इतनी ज्यादा लाउडर नहीं है। प्लस ये थोड़ी सी लॉन्गर साउंड है, यानी ये थोड़े ज्यादा टाइम के लिए आती है, यानी ये 0.15 सेकंड के लिए साउंड मिलेगी आपको। कौन सी? लब जो है। और इसकी जो इंटेंसिटी है वो कैसी होगी? आपको ये डल दिखेगी, यानी ज्यादा शार्प साउंड नहीं आएगी, यानी ज्यादा टाइम के लिए आएगी और थोड़ी सी डल साउंड आएगी और होगी लाउडर। होगी कैसी? लाउडर होगी जैसे लब, ठीक है। ये जो डब साउंड है ये शार्प होगी, या इसकी इंटेंसिटी कैसी होगी? आपको ज्यादा देखने को मिलेगी। शार्प साउंड है, इतनी ज्यादा लाउडर नहीं है। और ये शॉर्टर साउंड है, यानी ये 0.10 सेकंड के लिए आपको देखने को मिलेगी। कौन सी? सेकंड हर्ट साउंड, जिसको अपन ने डब कहा है, ठीक है। अब क्वेश्चन आता है कि कब ये साउंड प्रोड्यूस होगी या कैसे आप इनको सुन सकते हो, ठीक है। तो जो फर्स्ट हार्ट साउंड होती है ये जो प्रोड्यूस होती है ये आती है किसकी वजह से? ड्यू टू या कॉज्ड बाई क्लोजर ऑफ एट्रियोवेंट्रिकुलर वॉल्व। यानी जब एट्रियोवेंट्रिकुलर वॉल्व क्लोज होते हैं तब ये साउंड आपको देखने को मिलेगी। कौन सी? लब। और एट्रियोवेंट्रिकुलर वॉल्व कौन कौन से होते हैं? एक तो होता है आपका ट्राइकस्पिड और एक कौन सा होता है? बाइकस्पिड। यानी बाइकस्पिड और ट्राइकस्पिड वॉल्व जब बंद होंगे
या जब क्लोज होंगे तो उनके क्लोज होने से जो साउंड आएगी उस साउंड को कहेंगे अपन कौन सी, लब या फर्स्ट हर्ट साउंड। ठीक है, और ये कब क्लोज होते हैं इसका आपको पता होना चाहिए। एट्रियोवेंट्रिकुलर वॉल्व कब क्लोज होंगे, एट द बिगिनिंग ऑफ वेंट्रिकुलर सिस्टोल, यानी जब वेंट्रिकल्स सिस्टोल करने जाएंगे या जब वेंट्रिकल्स के अंदर कॉन्ट्रैक्शन स्टार्ट होगा या जब सिस्टोल स्टार्ट होगा तो ब्लड कहां जाने को ट्राई करेगा, ऊपर एट्रियम की तरफ, लेकिन उसको जाने से ये वॉल्व रोक लेंगे। तो जब वेंट्रिकल सिस्टोल करेंगे तो जैसे ये दोनों वॉल्व जो हैं वाई कस्पिड और ट्राई कस्पिड, ये क्या हो जाएंगे, क्लोज हो जाएंगे, और इसकी वजह से जो साउंड होगी उसको अपन बोलते हैं फर्स्ट साउंड। तो ये कब आती है, कॉज्ड बाय क्लोजर ऑफ एट्रियोवेंट्रिकुलर वॉल्व, और ये कब आएगी, बिगिनिंग ऑफ वेंट्रिकुलर सिस्टोल पे, यानी जब वेंट्रिकुलर सिस्टोल स्टार्ट होता है तब आपको ये साउंड देखने को मिलेगी। फिर अपन बात करें सेकंड हार्ट साउंड की, तो सेकंड हार्ट साउंड किसकी वजह से आती है, क्लोजर ऑफ सेमिलुनर वॉल्व, यानी जो सेमिलुनर वॉल्व हैं इनका क्लोजर है, इसकी वजह से आएगी आपकी सेकंड हार्ट साउंड। और अब आपको कार्डियक साइकिल ध्यान करना है कि सेमिलुनर वॉल्व कब क्लोज होते हैं। तो सेमिलुनर वॉल्व किसको रोकते हैं, पहले तो अपन ये समझें। तो जो आपकी आर्टरी है जैसे एरोटा है और पल्मोनरी आर्टरी है, उनसे ब्लड के वैक फ्लो को रोकती है, कहां, वेंट्रिकल्स के अंदर आने से, यानी एरोटा से ब्लड वापस वेंट्रिकल्स के अंदर ना आ जाए, इसको रोकेगी आपकी कौन, ये सेमिलुनर वॉल्व रोकेंगे। या पल्मोनरी आर्टरी से वापस वेंट्रिकल्स के अंदर ब्लड ना आ जाए, इसको ये वॉल्व रोकेंगे। तो ये कब आती है, ये साउंड आती है वेंट्रिकुलर डायस्टोल की स्टार्टिंग में, या वेंट्रिकुलर डायस्टोल जब स्टार्ट होता है यानी सिस्टोल खत्म हो जाता है, उसके बाद जब वेंट्रिकल्स रिलैक्स होना चाहेंगे या डायस्टोल होना चाहेंगे उस टाइम पे साउंड प्रोड्यूस होगी। यानी जब वेंट्रिकुलर जैसे ही डायस्टोल करना चाहेंगे तो ब्लड वापस आना चाहेगा, और उस ब्लड को रोकेगा कौन, सेमिलुनर वॉल्व। तो सेमिलुनर वॉल्व की क्लोजर से आपकी कौन सी साउंड आएगी, सेकंड हार्ट साउंड, जिसका नाम क्या है, डफ। ठीक है, दो हार्ट साउंड और भी होती हैं लेकिन वो आप स्टेथोस्कोप की मदद से नहीं सुन सकते। ठीक है, अब मैं आपको इनकी साइट की बात करूं कि आप कहां पे स्टेथोस्कोप को पुट करोगे तब आपको ये हार्ट साउंड सुनाई देंगे। तो देखो आपका हार्ट ऐसे है, यानी आपकी जो दोनों लंग्स हैं उनके बीच में मीडियस्टर्नम कैविटी में आपका हार्ट सिचुएटेड है, और हार्ट के अंदर वॉल्व है, हार्ट के अंदर पल्मोनरी आर्टरी, एरोटा के अंदर, यानी वेंट्रिकल और इन आर्टरी के जंक्शन पे, और एक एट्रियर वेंट्रिकल के जंक्शन पे ये वॉल्व प्रेजेंट है। कौन कौन से, एक तो एट्रियोवेंट्रिकुलर या बाइकस्पिड ट्राइकस्पिड, और एक आपके सेमिलुनर। तो आपको कहां स्टेथोस्कोप को पुट करना चाहिए ताकि यह साउंड आपको प्रॉपर वे में सुनाई दे, तो वो मैंने आपको डायग्राम के थ्रू शो करने का ट्राई किया। देखो ये आपको हार्ट दिखाया गया कि भाई ऐसे आपका ये रिब्स है, ये तो क्या है, रिब्स, और अंदर ये हार्ट है। ठीक है, इसको एनलार्ज करके दिखाया गया है। तो यहां तो आपका कौन सा वॉल्व मिलेगा आपको, एरोटिक वॉल्व, यानी जो सेमिलुनर वॉल्व है एरोटा के अंदर वो तो मिलेगा आपको यहां, एरोटा वाला सेमिलुनर वॉल्व यहां पे, और पल्मोनरी वॉल्व मिलेगा आपको कुछ इस पोजीशन पे, यहां पे मिलेगा आपको पल्मोनरी वॉल्व। ये दोनों ही वॉल्व कौन से हैं, सेमिलुनर। तो अगर आपको इस साउंड को प्रॉपरली सुनना है, किसको, एरोटिक वॉल्व वाली को या डफ वाली साउंड को या सेकंड हार्ट साउंड को, तो आपको स्टेथोस्कोप को यहां पुट करना पड़ेगा। कहां पे, सेकंड और थर्ड रिब के बीच में, यहां आसपास, यहां पे आप स्टेथोस्कोप को पुट करोगे तो आपको ये साउंड जो है इजीली सुनाई देगी। और इधर जो पल्मोनरी वॉल्व वाली साउंड है उसमें आपको स्टेथोस्कोप को यहां पुट करना पड़ेगा, यानी उसका चेस्ट पीस है उसको यहां लगाइए आप। ठीक है, और हार्ट के अंदर जो बाइकस्पिड वॉल्व है वो तो होता है यहां पे, और ट्राइकस्पिड वॉल्व है वो होता है यहां पे। यानी ये वॉल्व आपको कैसे दिखाएं, पूरा हार्ट है, और उस हार्ट के बाहर से आपको एक लोकेशन बताइए कि यहां पे अंदर क्या होगा, बाइकस्पिड होगा इस जगह पे। तो देखो यहां बाइकस्पिड होगा या ट्राइकस्पिड होगा। अगर आपको ट्राइकस्पिड को इजीली सुनना है तो आपको स्टेथोस्कोप को यहां लगाना पड़ेगा, यानी उसकी साइट ये है, और बाइकस्पिड को सुनना है तो आपको स्टेथोस्कोप को कुछ यहां पे लगाना पड़ेगा, तो आप इनकी जो साउंड है उसको इजीली सुन पाओगे। तो ये कुछ साइट्स हैं जिनके थ्रू अपन क्या सुन सकते हैं, हार्ट साउंड को इजीली सुन सकते हैं। यानी आपने देखा होगा ये साउंड प्रोड्यूस हो रही है अंदर से, और उसको एम्पलीफाई कौन करेगा, आपका स्टेथोस्कोप। तो आप स्टेथोस्कोप को कहां पुट करो जो आपको वो साउंड इजीली सुनाई दे, तो वो आपको यहां दिखाएगी।
और इन साउंड्स का अपने आगे यूज क्या है? तो देखो, अगर हार्ट वॉल्व्स के अंदर कोई प्रॉब्लम है, हार्ट के जो वॉल्व हैं, इन वॉल्व के अंदर अगर कोई प्रॉब्लम है तो उस प्रॉब्लम को डिटेक्ट करने का काम ये साउंड करेगी। यानी साउंड से आपको कई सारी हार्ट डिजीज के बारे में पता चल सकता है। अगर आपने सुना होगा, अगर आपको मरमर साउंड आ रही है, इसका मतलब आपके हार्ट के जो वॉल्व हैं उनके अंदर हो सकता है स्टेनोसिस हो गया हो, वो थोड़े रिजिड हो गए हों। इसका मतलब यहां से अपन कुछ कार्डियक डिजीज को एवेल्युएट कर सकते हैं या उनका पता कर सकते हैं कि भाई डायग्नोज कर सकते हैं किस टाइप की कार्डियक डिजीज हो सकती है, या वॉल्व आपके जो है वो प्रॉपरली वर्क नहीं कर रहे हैं। ठीक है, तो ये तो है आपका साइट्स के बारे में। अगर अपन बात करें S3 और S4 साउंड की, तो S3 और S4 साउंड इनको आप इजीली नहीं सुन सकते स्टेथोस्कोप की मदद से, लेकिन फिर भी मैं बता देता हूं ये किस वजह से होती है। जो S3 साउंड आती है या थर्ड हार्ट साउंड आती है, वो तो आती है रैपिड वेंट्रिकुलर फिलिंग के टाइम पे। यानी जब आपके वेंट्रिकल जो है, ये वेंट्रिकल डायस्टोल स्टेट में है और आपके एट्रिया भी डायस्टोल है, तो एट्रिया का जो ब्लड है वो रैपिडली कहां जाएगा? वेंट्रिकल्स के अंदर जाएगा। और उस टाइम पे वो ब्लड अंदर जाता है वेंट्रिकल के अंदर, तो ब्लड टर्बुलेंस आती है या ब्लड की अंदर आने की आवाज आती है। कहां से? एट्रिया से वेंट्रिकल में। एट्रिया से वेंट्रिकल में जो ब्लड फिल हो रहा है उसकी जो साउंड है, उस ब्लड की टर्बुलेंस की, उसको अपन कहते हैं S3 साउंड। और जब ये आपका कौन सा था? जॉइंट डायस्टोल 0.4 सेकंड के लिए, यानी दोनों चैम्बर उसमें रिलेस्ड थे। जब ये रैपिड फिलिंग खत्म हो जाएगी या जॉइंट डायस्टोल खत्म हो जाएगा, तो जब एट्रिया सिस्टोल करेगा, ये जब एट्रिया के अंदर कॉन्ट्रैक्शन होगा, तो ब्लड कहां जाएगा? आपके एट्रिया से वेंट्रिकल के अंदर। और इस टाइम पे जो आवाज आएगी एट्रियल सिस्टोल के दौरान या ड्यूरिंग एट्रियल सिस्टोल, उस साउंड को कहते हैं अपन S4। तो ये तो आती है रैपिड वेंट्रिकुलर फिलिंग के टाइम पे, और ये आती है ड्यूरिंग एट्रियल सिस्टोल के टाइम पे। और ये आवाज किसकी है? ब्लड टर्बुलेंस की, या ब्लड जब वेंट्रिकल के अंदर मूव कर रहा है उस ब्लड की मूव करने की। ठीक है, तो ये थी आपकी हार्ट साउंड। ठीक है, इनका यूज है आपका कार्डियक डिजीज को या कार्डियक वॉल्व के अंदर कोई प्रॉब्लम को डिटेक्ट करने में। ठीक है, तो अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना और शेयर कर देना। धन्यवाद।